أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم باب نمبر 18 حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے حالات و مناقب تعارف آپ کا اسم گرامی نعمان والد کا نام ثابت اور آپ کی کنیت ابو حنیفہ ہے اور آپ علم شریعت کے مہر و مہ بن کر آسمانی طریقت پر روشن ہوئے اور آپ نہ صرف رموز و حقیقت سے آگاہ تھے بلکہ دقیق سے دقیق مسائل و علوم کے معانی و مطالب واضح کر دینے میں مکمل درک رکھتے تھے اور آپ کی عظمت و جلالت کی یہ دلیل ہے کہ غیر مسلم بھی آپ کی تعریف و احترام کرتے تھے اور آپ کی عبادت و ریاضت کا صحیح علم تو خدا ہی کو ہے۔ آپ کو بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ سے شرف نیاز حاصل رہا اور حضرت فضیل، حضرت ابراہیم بن ادھم، حضرت بشر حافی وغیرہ ہستیاں آپ کے تلامذہ میں شامل رہیں۔ سبق آموز جواب۔ آپ کی کنیت کا عجیب و غریب واقعہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ کچھ عورتوں نے سوال کیا کہ جب مرد کو چار نکاح کرنے کی اجازت ہے تو پھر عورت کو کم از کم دو شوہر رکھنے کی اجازت کیوں نہیں؟ آپ نے کہا کہ اس کا جواب کسی اور وقت دوں گا، اور اس الجھن میں گھر کے اندر تشریف لے گئے۔ اور جب آپ کی صاحبزادی حنیفہ نے الجھن کی وجہ پوچھی تو آپ نے عورتوں کا سوال پیش کر کے فرمایا کہ اس کا جواب دینے سے قاصر ہوں اور میری الجھن کا یہی سبب ہے۔ یہ سن کر صاحبزادی نے عرض کیا کہ اگر آپ اپنے نام کے ہمراہ میرے نام کو بھی شہرت دینے کا وعدہ کریں تو میں ان عورتوں کا جواب دے سکتی ہوں۔ اور جب آپ نے وعدہ کر لیا تو صاحبزادی نے عرض کیا کہ ان عورتوں کو میرے پاس بھجوا دیجیے۔ چنانچہ جب وہ عورتیں آ گئیں تو صاحبزادی نے ایک پیالی ہر عورت کے ہاتھ میں دے کر کہا، اپنی اپنی پیالی میں تم سب تھوڑا تھوڑا سا اپنا دودھ ڈال دو۔ اس کے بعد ایک بڑا پیالہ ان کو دے کر کہا کہ ان سب پیالوں کا دودھ اس میں ڈال دو۔ اور جب عورتوں نے یہ عمل کیا تو آپ نے فرمایا کہ اب تم سب اس میں سے اپنا اپنا دودھ نکال لو، لیکن عورتوں نے عرض کیا کہ یہ تو ناممکن ہے۔ صاحبزادی نے عرض کیا کہ جب دو شوہروں کی شرکت میں تمہاری اولاد ہوگی تو تم یہ کیوں کر بتا سکو گی کہ یہ اولاد کس شوہر کی ہے؟ اور اس جواب سے وہ عورتیں ششدرا رہ گئیں، اور امام صاحب نے اسی دن سے ابو حنیفہ کی کنیت اختیار کر لی، اور اللہ تعالیٰ نے بھی نام سے زیادہ کنیت کو شہرت عطا کی۔ جس وقت مدینہ منورہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پر یہ کہہ کر سلام پیش کیا کہ السلام علیکم یا سید المرسلین، تو جواب ملا وعلیکم السلام یا امام المسلمین۔ بتائیے یہ شرف آپ جیسے خوش بختوں کے سوا کس کو نصیب ہو سکتا ہے؟ سچا خواب۔ جب آپ دنیا سے کنارہ کش ہو کر عبادت و ریاضت میں مشغول ہو گئے تو ایک رات خواب میں دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہڈیوں کو مزار اقدس سے نکل کر علیحدہ علیحدہ کر رہا ہوں، اور جب دہشت زدہ ہو کر آپ خواب سے بیدار ہوئے تو امام ابن سیرین سے تعبیر خواب دریافت کی۔ انہوں نے کہا کہ بہت مبارک خواب ہے، اور آپ کو سنت نبوی کے پرکھنے میں وہ مرتبہ عطا کیا جائے گا کہ احادیث صحیحہ کو موضوع حدیث سے جدا کرنے کی شناخت ہو جائے گی۔ اس کے بعد جب دوبارہ خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابو، اللہ تعالیٰ نے تیری تخلیق میری سنت کے اظہار کے لیے فرمائی ہے، لہٰذا دنیا سے کنارہ کش مت ہو۔ تقوی۔ آپ بہت ہی محتاط قسم کے لوگوں میں سے تھے، چنانچہ ایک مرتبہ خلیفہ وقت نے تمام علماء سے ایک عہد نامہ تحریر کرا کر قاضی وقت امام شبی کے پاس دستخط کے لیے بھجوایا، اس لیے کہ آپ ضعیفی کی وجہ سے اجتماع علماء میں شریک نہیں تھے۔ چنانچہ آپ نے اپنی مہر ثبت کر کے دستخط فرما دیا، لیکن جب یہ عہد نامہ حضرت امام ابو حنیفہ کی خدمت میں پہنچا تو فرمایا کہ امیر المومنین بذات خود یہاں موجود نہیں ہیں، لہٰذا یا تو وہ اپنی زبان سے حکم دیں یا میں خود وہاں چلوں، جب ہی دستخط کر سکتا ہوں۔ جب خلیفہ کے پاس یہ پیغام پہنچا تو اس نے امام شبی سے دریافت کروایا کہ کیا گواہی کے لیے دیدار بھی شرط ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ یقیناً دیدار شرط ہے۔ خلیفہ نے پوچھا کہ پھر آپ نے بغیر دیکھے ہوئے دستخط کیسے کر دیے؟ انہوں نے کہا کہ چونکہ مجھے یقین کامل تھا کہ آپ ہی کا حکم ہے، اس لیے دستخط کر دیے۔ خلیفہ نے کہا کہ قضا کے عہدے پر فائز ہو کر آپ نے خلاف شرع کام کیا، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اس عہدے پر کسی اور کا تقرر کر دوں۔ چنانچہ خلیفہ کے مشیروں نے امام ابو حنیفہ، حضرت سفیان، حضرت شریح اور حضرت مشعر کے نام قاضی کے عہدے کے لیے پیش کیے، اور جب طلبی پر چاروں حضرات دربار کی طرف چلے تو حضرت امام ابو حنیفہ نے فرمایا
कि मैं किसी बहाने से ये ओहदा कबूल नहीं करूँगा और सुफियान तुम फरार हो जाओ और मशर तुम पागल बन जाओ। इसी तरह शरीह को इसके ओहदे के लिए मुंतखब कर लिया जाएगा। चुनाचे हज़रत सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हो तो रास्ता ही से फरार हो गए और जब ये तीनों दाखिल दरबार हुए तो खलीफा ने इमाम अबू हनीफा को ओहदा कबूल करने का हुक्म दिया, लेकिन आपने ये कहकर इनकार कर दिया कि मैं अरबुल नस्ल नहीं हूँ, इसलिए सरदारान अरब मेरे फतवा को गैर मसनद तसव्वुर करेंगे। लेकिन इस वक्त जाफर भी दरबार में मौजूद थे। उन्होंने कहा कि काजी के लिए नसब की ज़रूरत नहीं बल्कि इल्म की ज़रूरत है। आपने फरमाया कि यह सही है, लेकिन मैं अपने अंदर इस ओहदे की सलाहियत नहीं पाता। खलीफा ने कहा कि आप झूठे हैं। आपने फरमाया कि अगर मैं झूठा हूँ तो फिर एक झूठे को ये ओहदा तफवीज़ नहीं किया जा सकता, और अगर मेरा कॉल सच्चा है तो जिसमें काजी होने की सलाहियत ना हो वो खलीफा का नायब काजी कैसे हो सकता है। इसके बाद खलीफा ने हज़रत मशर को ओहदा कबूल करने को कहा, लेकिन वो पागल बन गए। दौड़कर खलीफा का हाथ पकड़ा और बीवी बच्चों की खैरियत मालूम करने लगे। चुनाचे खलीफा ने दीवाना समझकर इनको भी छोड़ दिया, लेकिन जब हज़रत शरीह से इसरार किया तो उन्होंने ये ओहदा कबूल कर लिया। लेकिन इमाम अबू हनीफा ने तमाम उम्र इनसे मुलाकात नहीं की। बसीरत। कुछ बच्चे गेंद से खेल रहे थे और गेंद इत्तफाक से इमाम अबू हनीफा की मजलिस में आप ही के सामने आ गिरी और बच्चों में से खौफ के मारे किसी में हिम्मत ना हुई कि आपके सामने से गेंद उठा ले। लेकिन एक लड़के ने भाग कर आपके सामने से जब गेंद उठाई तो आपने फरमाया, ये लड़का हरामी है क्योंकि इसमें हया का मादा नहीं है। और जब मालूमात की गई तो पता चला कि वाकई वो लड़का हरामी है। एक शख्स आपका कर्जदार था और इसके इलाका में मौत वाक़ हो गई, और जब इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह नमाज जनाजा के लिए वहाँ पहुँचे तो हर तरफ धूप फैली हुई थी और मौसम भी बहुत गर्म था, लेकिन आपके मकरूज की दीवार के पास कुछ साया था। चुनाचे जब लोगों ने कहा कि आप यहाँ तशरीफ़ ले आएँ तो आपने फरमाया कि साहिब खाना मेरा मकरूज है, इसलिए इसके मकान के साया से इस्तफादा करना मेरे लिए जायज़ नहीं, क्योंकि हदीस में है कि कर्ज की वजह से जो नफ़ा भी हासिल हो वो सूद है। किसी मजूसी ने आपको गिरफ्तार कर लिया और इन्हीं में से किसी जाबिर जालिम मजूसी ने आपसे कहा कि मेरा कलम बना दीजिए। आपने फरमाया कि मैं हरगिज़ नहीं बना सकता, और जब इसने कलम ना बनाने की वजह पूछी तो फरमाया कि अल्लाह ताला का इरशाद है कि महशर में फरिश्तों से कहा जाएगा कि जालिमों को इनके मुआविनीन के हमरा उठाओ, लिहाजा मैं एक जालिम का मुआविन नहीं बन सकता। इबादत। आप 300 नफल हर शब में पढ़ा करते थे। एक दिन रास्ता में किसी औरत ने दूसरी औरत को इशारा से बताया कि यह शख्स रात में 500 नफल पढ़ता है, और आपने इनकी गुफ्तगू सुन ली। फिर उसी रात से 500 नफल पढ़ना शुरू कर दिए। फिर एक दिन रास्ता में किसी ने कह दिया कि ये 1000 नफलें रात में पढ़ते हैं। चुनाचे इसी रात से आपने 1000 नफलों को मामूल बना लिया। फिर आपके किसी शागिर्द ने अर्ज़ किया कि लोग ये समझते हैं कि आप रात भर बेदार रहते हैं। आपने फरमाया कि आज से यकीनन पूरी रात बेदार रहा करूँगा, और जब शागिर्द ने वजह पूछी तो फरमाया कि अल्लाह ताला का ये इरशाद है कि बंदे अपनी इस तारीफ़ को पसंद करते हैं जो इनमें नहीं है, और मैं ऐसे गिरोह में शामिल होना नहीं चाहता। और असदन से आपने मुकम्मल 20 साल तक ईशा के वजू से सुबह की नमाज पढ़ी, और तवील सजदों की वजह से आपके घुटनों में ऊँट के घुटनों जैसे गट्ठे पड़ गए थे। हज़रत दाऊद ताई कहते हैं कि मैंने 20 साल तक कभी आपको तन्हाई या मजमा में नंगे सर और टांगे फैलाए नहीं देखा, और जब मैंने अर्ज़ किया कि तन्हाई में कभी तो टांगे सीधी कर लिया कीजिए तो फरमाया कि मजमा में तो बंदों का एहतराम करूँ और तन्हाई में खुदा का एहतराम ख़त्म कर दूँ, ये मेरे लिए मुमकिन नहीं। इशारात। एक रईस हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ कल्बी अनाद रखता था और नाउज़ बिल्लाह इनको यहूदी कहा करता था। चुनाचे एक मरतबा आपने इससे फरमाया कि मैं एक यहूदी के साथ तेरी लड़की की शादी करना चाहता हूँ। इसने गुस्सा से कहा कि आप अमीरुल मोमिनीन होकर ऐसी बातें करते हैं, मैं तो ऐसी शादी को कतन हराम तसव्वुर करता हूँ। आपने फरमाया कि तेरे हराम करने से क्या फ़र्क पड़ता है, जबकि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दो साहिबजादियाँ एक यहूदी के निकाह में दे दी। वह आपका इशारा समझ गया और तौबा करके अपने बुरे ख्यालात से बाज आ गया। एक मरतबा आप हमाम खाना में तशरीफ़ ले गए तो वहाँ एक बरहना शख्स आ गया और कुछ लोगों ने इसको फासिक और कुछ ने मुलहद तसव्वुर किया। इसको देखते ही इमाम साहब ने आंखें बंद कर लीं, और जब इस शख्स ने पूछा कि आपकी रोशनी कब सल्ब कर ली गई, फरमाया कि जब से तेरा पर्दा
सल्ब किया गया। फिर आपने फरमाया कि जब कोई कदरिया मसलक वाले से मुबाहसा करता है तो दो बातें होती हैं, या तो काफिर हो जाता है या मजहब से मुनहरिफ। फिर फरमाया कि मैं बखील की शहादत इसलिए कबूल नहीं करता कि इसका बखल हमेशा अपने हक से ज्यादा का तालिब रहता है। कुछ लोग तामीर मस्जिद के सिलसिला में बरकत के ख्याल से इमाम साहब से भी चंदा लेने पहुंच गए, लेकिन ये बात आपको नागवार सी गुजरी और शदीद इसरार पर आपने बादले नख्वास्ता एक दिरहम दे दिया। और जब आपके शागिर्द ने सवाल किया कि आप तो बहुत ज़्यादा सखावत से काम लेते हैं, फिर ये एक दिरहम आपके लिए क्यों बार हो गया? फरमाया कि कस्बे हलाल मट्टी और पानी में नहीं मिल सकती, इसलिए एक दिरहम की वजह से मुझे अपने माल पर शक हो गया। लेकिन कुछ दिनों के बाद लोगों ने दिरहम वापस करते हुए कहा कि ये खोटा है, आप दिरहम लेकर बहुत मसरूर हुए। फतवा व तकवा। एक मर्तबा बाजार जा रहे थे कि गर्दो गुबार के कुछ जर्रात आपके कपड़ों पर आ गए, तो आपने दरिया पर जाकर कपड़े को खूब अच्छी तरह धोकर पाक किया। और जब लोगों ने पूछा कि आपके नज़दीक तो इतनी नजासत जायज है, फिर आपने कपड़ा क्यों पाक किया? फरमाया कि वो फतवा है और ये तकवा। मनकूल है कि जब हजरत दाऊद ताई को लोगों ने अपना रहनुमा तस्लीम कर लिया तो इमाम साहब ने पूछा कि अब मुझको क्या करना चाहिए। उन्होंने फरमाया कि तुम अपने इल्म पर अमल पैरा रहो, क्योंकि इल्म बिला अमल ऐसा है जैसे जिस्म बगैर रूह के। इल्म ताबीर। खलीफा वक्त ने मुल्कुल मौत को ख्वाब में देखकर पूछा कि अब मेरी जिंदगी कितनी रह गई है, तो हजरत इज़राइल ने पांचों उंगलियां उठा दी। और जब तमाम लोग इसकी ताबीर बताने से कासिर रहे तो खलीफा ने इमाम साहब से ताबीर पूछी। आपने फरमाया कि पांच उंगलियों से इन पांच चीज़ों की जानिब इशारा है जिनका इल्म खुदा के सिवा किसी को नहीं। अव्वल, कयामत कब आएगी? दोम, बारिश कब होगी? सोम, हामिला के पेट में क्या है? चहारम, कल इंसान क्या करेगा? पंजम, मौत कब आएगी? शेख बू अली बिन उस्मान बयान करते हैं कि मैं एक मर्तबा हज़रत बिलाल की कब्र के नज़दीक सोया हुआ था तो मैंने देखा कि मैं मक्का मुअज़्ज़मा में हूँ और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाबे बनी शैबा से एक मुअम्मर शख्स को आगोश मुबारक में लिए तशरीफ़ लाए और मुझे हैरत ज़दा देख कर फरमाया कि ये मुसलमानों का इमाम और तुम्हारे मुल्क का बाशिंदा अबू हनीफा है। आपका मुकाम। नौफिल बिन हब्बान बयान करते हैं कि इमाम साहब के इंतकाल के बाद मैंने ख्वाब में देखा कि क़यामत कायम है और लोग हिसाब किताब में मशगूल हैं और हौज़ कौसर पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा है और आपके तरफ बहुत से बुजुर्ग खड़े हैं और इमाम अबू हनीफा लोगों से कह रहे हैं कि मैं हजूर की इजाज़त के बग़ैर किसी को पानी नहीं दे सकता। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसको पानी दे दो। चुनाचे इमाम साहब ने मुझको एक गिलास पानी दे दिया और शराब होकर पीने के बावजूद भी पानी में ज़रा सी भी कमी नहीं आई। फिर मैंने इमाम साहब से तमाम बुज़ुर्गों के नाम दरियाफ़्त किए तो आपने फरमाया कि दाएं जानिब हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह और बाएं जानिब हज़रत अबू बकर सदीक हैं। इस तरह आपने 17 अफराद के नाम बताए जिनको मैं उंगलियों के पोरों पर शुमार करता रहा और बेदारी के बाद उंगलियों के 17 पोरे बंधे हुए थे। हज़रत यहया मुआज राजी ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख्वाब में पूछा कि मैं आपको किस जगह तलाश करूँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू हनीफा के पास, चूँकि इमाम साहिब के तफसीली मुनाकिब बयान करना बेहद मुश्किल हैं, इसलिए यहाँ इख्तसार से काम लिया गया। अस्सलामुअलैकुम। पूरी किताब देखने के लिए हमारे YouTube चैनल सूफी समा की प्लेलिस्ट में जाएं। यहाँ आपको मुख्तलिफ बुजुर्गों की किताबें मिलेंगी और जो किताब पूरी ना हुई उस पर काम तेजी से हो रहा है और रेगुलर बेसिस पर अपलोड होती रहती हैं। आपसे गुजारिश है कि आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लें ताकि हमारी आने वाली किताबें आपको मिलती रहें। जज़ाकुल्लाहु खैर।